ऐसे राड हमारे पास आया है जो सेकंड में पानी गर्म करते और करंट भी नहीं लगता है। ये देखो ये देखो, ये पानी में आप हाथ में मारता हो ये पकड़ता मकड़ता नहीं। ये देखो वाटर प्रूफ है और शॉर्ट प्रूफ है। ये देखो शॉर्ट प्रूफ, ये देखो ठीक है, बहुत ज़बरदस्त सेकंड में पानी गर्म करते हैं। बहुत बेहतरीन चीज़ है। ये आपको F8 मॉडल है और बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी में है। कोई लेना चाहता है, इसका प्राइस जो है सिर्फ और सिर्फ 1200 रुपये है। सिर्फ 1200, वो भी फ्री डिलीवरी के साथ। अगर एडवांस पेमेंट कोई कर दे, डिलीवरी हमारी तरफ से बिल्कुल फ्री होगा। डिलीवरी भी है और 200 रुपये डिलीवरी चार्जेस है, वो पहले पे करने हैं। डिलीवरी ऑल पाकिस्तान मौजूद है। हमारा व्हाट्सअप नंबर है 0314 99 84 422। अगर कोई शॉप का विजिट करना चाहते हैं, हमारा शॉप का एड्रेस है पेशावर कारखानों मार्केट, खालिद प्लाजा, साहिल इलेक्ट्रॉनिक्स। ये देखो ये देखो, ये मिनटों में पानी गर्म करता है। ठीक है, जबरदस्त। वकार भाई हमारे पास पेनासोनिक वाले वैक्यूम क्लीनर काफी जबरदस्त वैक्यूम क्लीनर है। ये वैक्यूम क्लीनर भी है, ब्लोअर भी है, डबल काम करते हैं। ये देखो वकार भाई जबरदस्त। और ये देखो ये ब्लोअर सिस्टम है इसमें वकार भाई। ये देखो हाँ, ये ब्लोअर भी है, इसमें ब्लोअर भी है और वैक्यूम क्लीनर भी है, डबल है। ये देखो डबल काम, काफी बेहतरीन चीज है। कोई लेना चाहते हैं, ये आपके व्यूअर्स के लिए 14,500 रुपए में मिलेगा, वो भी फ्री डिलीवरी ऑल पाकिस्तान। घर की सफाई के लिए, गाड़ी सफाई के लिए, मुकम्मल मस्जिद की सफाई के लिए, हर जगह मुकम्मल घर का सफाई इस पे कर सकते हो। जी वकार भाई आपने जूसर का जूस देखा होगा, लेकिन जो शीशे वाला बोतल है इसका जूस नहीं देखा। ये देखो ये शीशे वाला बोतल है, हम इसमें डाल देंगे, इससे जूस बनाएंगे। अब देखा जरा, ये देखो वकार भाई इसने तो कमाल कर दिया। ये देखो ये तो बिल्कुल शीशे का जो है बिल्कुल पाउडर बन गया। इसके साथ ये मुकम्मल स्टील का गिरारी आता है, खराब होने का कोई खतरा नहीं। बहुत प्लग में है, ये बहुत मजबूत है। फ्यूज USB 3 प्लग है और इसका ये चापर है कीमे के लिए, 5 सेकंड में कीमा बनाते हैं। ये मसाले के दाल का बेसन भी आप निकाल सकते हो, काफी बेहतरीन क्वालिटी में। प्राइस कितनी है? प्राइस आपके व्यूअर्स के लिए मिलेगा 14,500 रुपए। इसमें हमारे पास 3 कलर है, एक ग्रीन कलर है, एक ये रेड कलर है, एक ब्लैक कलर है। कोई लेना चाहता है, इसकी गरमाइश बहुत तेज है, बहुत तेज है भाई। ऐसा हीटर है ना, इसका गरमाइश भी बहुत तेज है। इसके पीछे जो ये कार्बन लगे है ना, सब गरमाइश ये करते हैं। दूसरा ये है, ये आप UPS भी चला सकते हो, सोलर सिस्टम से भी चला सकते हो और बिजली से भी चला सकते हो। मेरे चेहरे को इसने जलाया बहुत ज्यादा। इसका 400 वाट खर्च है, इसका 500 वाट खर्च है, इसका 500। अगर आपने कम पे चलाने 250 वाट पे भी आप चला सकते हो, 250 वाट पे, 200 वाट। 3 मुख्तलिफ कंपनी है, मुख्तलिफ डिजाइन है। जो भी लेने इंशाल्लाह गरमाइश भी जबरदस्त बहुत ज्यादा है और रेट इतना मुनासिब है कि मैं आपको क्या बताऊं। ये देखो इसका 2800 रुपए कीमत है डिलीवरी समेत, इसका 2200 रुपए कीमत है डिलीवरी समेत, डिलीवरी इसमें फ्री है। और ये जो है ये भी 2800 का, बहुत सस्ता है। डिलीवरी हमारा ऑल पाकिस्तान मौजूद है, वो भी फ्री डिलीवरी। और इसमें हमारे पास ब्लोर वाला हीटर भी है, ये है 4,000 रुपए का आपकी व्यूअर्स के लिए। ये आपकी व्यूअर्स के लिए 3500 रुपए। और भाई हेयर ड्रायर देखो, रिमिंटन वाला हेयर ड्रायर हमारे पास आ गया, काफी बेहतरीन क्वालिटी में है। ये गर्म हवा भी देते हैं और ठंडा हवा भी, ये देखो दोनों गर्म और ठंडा दोनों देते हैं। ये देखो बेहतरीन चीज है, काफी वजनी है, हेवी ड्यूटी वाला है। बड़े बड़े ब्यूटी पार्लर वाले यूज करते हैं। इसमें ये वाला भी है, ये 3 प्लग में इसमें जो है ये सिस्टम भी है, ब्रश भी है। क्या करता है? ये ब्रश है, बालों के लिए ब्रश है और ड्रायर भी इसके साथ है। ये आपके व्यूअर्स का ये वाला लेने चाहते हैं, ये वाला रेट दोनों सेम है, 4,500 रुपए। डिलीवरी हमारा ऑल पाकिस्तान है। हमारा व्हाट्सअप नंबर है 0314 99 84 422। हमारा शॉप का एड्रेस है पेशावर कारखानों मार्केट, साहिल इलेक्ट्रॉनिक्स। के लिए ब्रश है और ड्रायर भी इसके साथ है। ये आपके व्यूअर्स का ये वाला लेने चाहते हैं, ये वाला रेट दोनों सेम है, 4,500 रुपए। डिलीवरी हमारा ऑल पाकिस्तान है। हमारा भाई ये चेक करो, ये पानी मुकम्मल उबल गया। काफी बेहतरीन क्वालिटी का चूल्हा हमारे पास आया है, जो सोलर सिस्टम से भी चलते हैं और बिजली से भी चलते हैं। ये देखो 700 वाट पे आपको खाना भी पका सकते हैं, चाय भी पका सकते हैं और इस पे आप हर किस्म का बर्तन रख सकते हो। ये कितने वाट वाला, नॉन स्टिक वाला है, ये 3500 वाट तक जाता है। ये देखो
ठीक है। 60 वाट से लेकर 700 वाट तक सूप और बारबेक्यू पे 700 वाट पे जाते हैं। अगर आपने ज्यादा वाट पे चलाने तो आप फंक्शन में डालो। ये देखो ये 3500 वाट से 3500 वाट तक ये ये जाता देखो है। 200 वाट से स्टार्ट होते हैं और 3500 वाट तक जाते हैं। काफी बेहतरीन क्वालिटी में। इसमें हमारे पास ये कलर है ठीक और है। ये ब्लैक कलर है। ये ब्लैक दोनों कलर है। अवेलेबल है। कोई लेना सोलर सिस्टम से ये सोलर सिस्टम से फ्री भी इस्तेमाल चलते हैं करें। और बिजली से दोनों से चलते हैं। 100 वाट से लेकर 3500 वाट तक चलते हैं। ओरिजिनल चीज है। 1 साल इसका जलने का वारंटी भी है। और ये आपके व्यूअर्स के लिए मिलेगा 8500 रुपए में, वो भी फ्री डिलीवरी ऑल पाकिस्तान। ठीक है। और हमारे पास ऐसे इंस्टेंट गीजर आए जो सेकंडों में 2-3 सेकंड में डायरेक्ट पानी गर्म करते हैं। ओके। इधर ठंडा पानी है और इधर गर्म पानी। जबरदस्त। और ये आप शावर की जगह भी लगा सकते हो, बेसन की जगह भी लगा सकते हो। ये शावर है इसके साथ और ये टूटी है। ठीक आप है। किचन आज का के काम- मौसम के लिए बहुत जी, बेस्ट है। बच्चों के लिए बहुत बेस्ट है। आजकल में 1 महीने में बच्चे नहीं नहाते कि सर्दी है, हम नहीं नहाते। ये सेकंड में गर्म पानी देते, बच्चे भी नहाते, बड़े भी नहाते। दूसरा आप जो है किचन में भी यूज करते हैं, बर्तन वर्तन के लिए हाँ, बेहतरीन चीज है। बर्तन के लिए भी ये बेस्ट है। जबरदस्त चीज है। ये आपके व्यूवर्स के लिए मिलेगा 4500 रुपए में ओके। फ्री डिलीवरी के साथ। इसके साथ हमारे पास सादा है जो सिर्फ टूटी है। हाँ। ये आपके व्यूवर्स के लिए मिलेगा 3800 रुपए। इसके साथ शावर शावर नहीं नहीं, है। इसकी शावर है। डिलीवरी हमारा ऑल पाकिस्तान मौजूद है, वो भी फ्री डिलीवरी। ओके। और हमारा व्हाट्सएप नंबर जो है 0314 99 84 422। हमारा शॉप का एड्रेस है पेशावर कारखानों मार्केट, खालिद प्लाजा, साहिल इलेक्ट्रॉनिक्स। ओके।